बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम भाइयों, मैं हूँ मोहम्मद ज़हीरुद्दीन, आपका दोस्तों, ये वीडियो में हरा चारा पिकाने के तफसीलात इंशाअल्लाह ताला आपको बताएंगे। हरा चारा बकरियों का कुदरती ग़िज़ा है। हरा चारा दूध की पैदावार में इजाफा करने में बहुत मदद करता है। हरा चारे के अंदर बीटा कैरोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, विटामिन्स और मिनरल्स काफ़ी मकदार में पाए जाते हैं। इसीलिए कम खर्चे से ज़्यादा फ़ायदा हासिल करना अगर चाहते हो तो हरा चारा पिकाना ज़रूरी है। आइए अब हम देखते हैं हरा चारे की मुकम्मल तफसील। दोस्तों, हरा चारे में दो वेराइटीज़ है, दो किस्में हैं। एक है सीरियल फॉडर, यानी इसको बीज का हरा चारा कहते हैं, बीजों से निकलता है। दूसरा वेराइटी है लेग्यूम फॉडर, यानी दलहनी चारा। अब यहाँ पे सीरियल फॉडर के अंदर दो वेराइटीज है। एक है बीज का हरा चारा सालाना, यानी आज बीज डाल दिए, 40 दिन 45 दिन का चारा हाथ को आता, उसमें एक साल में 3 मरतबा काट सकते, फिर दोबारा उसको डालना पड़ता। यानी एक मरतबा डाले, काटे, फिर डाले, फिर काटे, फिर डाले, फिर काटे, एक साल में किस्सा खत्म। मतलब साल के अंदर ही उसको जो है काट सकते, उससे बढ़ के नहीं रहता। दूसरा किस्म है सीरियल ग्रास फॉडर पेरिनियल, एक घास का वेराइटी आता है। इसको बीज का तो फुंकारी घास का हरा चारा होता है, यानी ये जो है 5 से 7 साल तक आते रहता। इसको लगाने का तरीका भी क्या है, घास के डंडी को काट के जमीन में पेरते, तो वो चारा जो है आपको 5 साल 6 साल तक आपको आता है। इसको सीरियल ग्रास फॉडर पेरिनियल बोलते हैं। हाँ, अब ये सीरियल फॉडर यानी बीज का हरा चारा सालाना के अंदर वैसे तो कई वेराइटीज है, लेकिन मेंढी और बकरी के लिए 3 वेराइटीज बहुत इंपॉर्टेंट है। एक है हाइब्रिड सोरगम, यानी हाइब्रिड जवारी। दूसरा जो है मकई। तीसरा जो है बाजरा। अब इसके अंदर अलग अलग फिर वेराइटीज है। हाइब्रिड सोरगम के अंदर सोडाम सुरगम गाब्स बोलते हैं, ये SSG, ये बहुत ही मशहूर है। ये उसका जो है बहुत अच्छे अंदाज में जवारी रहता, बहुत मोटा उसका डंडी रहती, लंबा होता। इसको जो है बहुत अच्छा रहता है घास। उसको SSG 59 बोलते हैं, SSG 3 बोलते हैं। खाली हाइब्रिड सोरगम दे बोलते देता है दुकान वाला। उसका सेकंड वेराइटी MP चारी, ये भी एक बहुत अच्छी वेराइटी है। तीसरी वेराइटी है पूसा चारी। चौथा वेराइटी है हर्षा सोना। ये हर्षा सोना भी बहुत अच्छा वेराइटी है। मतलब है कि अपने को जवारी पिकाना बोल के जब कभी भी आप तय कर लेते हैं, तो उस वक्त जो है किसी भी बीज बेचने वाली दुकान को जाके मुझे हाइब्रिड सोरगम दो बोल के बोले तो देता। और खास तौर पे आप हाइब्रिड सोरगम में सोडान सोरगम ग्रास दो बोले तो और खुशी खुशी वो निकाल के देता। आप ये नामा जो है मालूम रहना बोल के मैं बता रहा हूँ, वरना दुकान वाले भी आपको रहबरी करते। ये रही बात हाइब्रिड सोरगम वेराइटी की तफसील। दूसरा है मकई, मेज। ये मेज के अंदर जो है फिर 4 वेराइटीज है। वैसे तो और बहुत है, लेकिन मैं यहाँ पे एक 6 वेराइटीज आपको बता रहा हूँ। एक है अफ्रीकन टाल। ये अफ्रीकन टाल, इसमें नाम में टाल है, लंबाई काफी लंबा, एक 10 फीट तक चले आता है। डंडी भी बहुत मोटी रहती। उसको कट करके जब डालें तो बकरियां जो है मेंढियां बहुत ही खुशी खुशी खाते। बहुत अच्छा है अफ्रीकन टाल, इसको आप प्रीफर कर सकते हैं। तो दूसरा है इसके बाद गंगा, गंगा 2, गंगा 5, ये भी बहुत अच्छी वेराइटी है। DHM 105, ये अच्छी वेराइटी है। इसके बाद APFM 8, APFM 12, APFM 13, APFM 22, ये वेराइटीज अच्छी। ये जो है इतने वेराइटीज इसलिए बोले हम, जिस दुकान को आप जाएंगे उस वक्त अगर अफ्रीकन टाल नहीं है तो आप गंगा 2 ले सकते हैं, DHM 105 ले सकते हैं, APFM 8 ले सकते हैं, 12 ले सकते हैं, APFM 22 ले सकते हैं।
लिहाजा आपके सहूलत के लिए 5-6 नाम बता रहे हैं हम, वरना आप किसी भी जो है वेराइटी को आप फेर सकते हैं, इसमें कोई मुजायका नहीं। इंशाल्लाह एक एक वेराइटी में तफसील कैसा कैसा फिर एक एक कैसा फेंकाना आपको सेपरेट वीडियो रहेगा, वेराइटी वाइज रहेगा इंशाल्लाह ताला, इसलिए कि उसमें बहुत तफसील बोलना पड़ेगा। ये तो सिर्फ कितने वेराइटीज उस वेराइटीज की तफसील बता रहे हैं, ये आप नोट करिए। उसके बाद बाजरा, बाजरा बहुत सारे लोग जानते होंगे, बहुत बीज छोटा रहता था, ये भी बीज के जरिए पालते हैं, पिकाते हैं, इसको गेंट बाजरा बोलते हैं। गेंट बाजरा बहुत वेराइटी, नाम में गेंट है, गेंट बोलते मोटा बड़ा एकदम लंबा वाला सा, गेंट बोलते बड़ी चीज को गेंट बोलते हैं, गेंट बाजरा। वो भी बहुत अच्छा रहता, भुट्टा बहुत बड़ा होता, घास बहुत मोटा, डंडी बहुत अच्छी रहती, ये भी बहुत अच्छा है। और गेट बाजरा गेट राज को 5, ये भी एक वेराइटी है। उसके बाद गेट राज को 530, ये एक वेराइटी है। उसके बाद APFB 12, ये वेराइटी भी बहुत अच्छी वेराइटी है। तो ये 3 वेराइटीज के अंदर फिर ये सब वेराइटीज मैं आपको बताया, ये सालाना सीरियल फॉडर बोलते हैं। ये बीन से पिकने वाला चारा है, आप बीन जमीन में डाल देते हैं, ये बड़ा होके आ जाता, मल के निकलते बड़ा होता, उसके बाद आप जो है काट लेके जानवरों को डाल सकते हैं। ये सालाना है, सालाना मतलब है कि आज डाले 40 दिन 45, एक एक अलग अलग दिन होते हैं। मैं इंशाल्लाह ताला इसका जो वेराइटी आएंगी हाइब्रिड सोरगम कैसा पिकाना वाला सब्जेक्ट में इंशाल्लाह तफसीली आपको बोलूंगा कि एक के बाद क्या करना। तो मुख्तसर बात यह है कि आपको तफसील तकरीबन जो है पार्टी वेडे का जब आप डालेंगे तो आप उसके बाद हर रोज काट सकते हैं, 2-3 महीने बाद वो खत्म आता, फिर दोबारा बीज डालते, फिर दोबारा आता, मतलब इसीलिए इसको सालाना बोलते बोले, ठीक है ना। ये तफसील उसके बाद अगले वीडियो में देखेंगे सीरियल फॉडर पेरिनियल कैसा रहता। दोस्तों ये जो आप स्लाइड देख रहे हैं, ये सीरियल ग्रास फॉडर पेरिनियल यानी बीज का तुखुमकारी घास का हरा चारा मुस्तकिल, यानी इसको इससे पहले आप सालाना सीरियल फॉडर की तफसील जाने। इसमें क्या है ये स्लाइड में कि मुस्तकिल यानी आप एक मरतबा उसकी डंडी को जो है तुखुम कर ऐसा कलम करके जमीन में लगा दिए तो 5 से 7 साल तक आपको कंटिन्यूस आते रहता, आप एक तरफ से काटते रहते, पीछे से दूसरी तरफ से वो जो है बढ़ के आते रहता। तो एक मरतबा आप ये बीज लगा दिए तो तकरीबन 7 साल तक आपको बेफिक्री होती। ये जो पेरिनल ग्रास है इसको AFM बोलते हैं, एनी ATF यानी एनी टाइम फॉडर, जैसा कि एनी टाइम मनी होता ATM, वैसे ये ATF है, एनी टाइम फॉडर। आपको साल के 12 महीने आपके हरा चारा अवेलेबल रहता, बशर्ते कि आपकी जमीन सही रहना, बशर्ते कि आपको पानी अवेलेबल रहना। तो उसके लिए कौन सी जमीन लेना क्या है इंशाल्लाह जब ये वेराइटी की बात आएंगी तो आपको इंशाल्लाह ताला तफसील बताएंगे। फिलहाल तो इसमें वेराइटीज का नाम आप जान लीजिए, इसलिए कि वेराइटीज लोगों को काफी कंफ्यूजन है, कभी कभी भैंसों का चारा ला के इसको डाल देते, इसका वैसा नहीं। बकरी और मेंढी खाने का चारा इंटायरली डिफरेंट रहते, भैंस भी खाती लेकिन इसके लिए सेपरेट है, जो भैंस खाती है नहीं खाती, तो चंद खाती चंद नहीं खाती। इसमें एक्सक्लूसिवली भैंस बकरी खाने वाली चारे के बारे में बता रहे हैं। तो ये इसमें वेराइटीज आप देखेंगे दो, वो वैसे बहुत सारे वेराइटीज है, इसमें 2 वेराइटीज है, 2 वेराइटी की सब वेराइटीज है। एक वेराइटी है हाइब्रिड नेपियर, ये बहुत मशहूर नाम है, आप नेपियर घास बोल के सुने होंगे, हाइब्रिड नेपियर सुने होंगे, चाहे नेपियर बोलो या हाइब्रिड नेपियर, वन एंड सेम है। ये हाइब्रिड नेपियर काफी मशहूर है और सक्सेसफुल है ये, और इसका जो है टेस्ट बहुत अच्छा रहता, लिहाजा बकरियां बहुत खुशी खुशी खाते, और प्रोटीन्स मिनरल्स और बहुत सारे चीजें कार्बोहाइड्रेट्स काफी अवेलेबल रहता, लिहाजा बकरियां भी खुशी खुशी खाते, अच्छा बढ़ते। इसमें वेराइटीज कितने हैं अब देखिए, APBN 12 वेराइटी है, APBN बहुत अच्छा वेराइटी है। आप सीधा सीधा सीड की दुकान में जाके हाइब्रिड नेपियर बीज दो तो निकाल कर देता, लेकिन आप APBN 12 दो बोले तो भी देता, एक ही है। तो वेराइटी हाइब्रिड नेपियर के अंदर ये नाम है उसका। दूसरा कोवन, कोवन भी बहुत अच्छा वेराइटी है, को3 वेराइटी, ये भी बहुत अच्छा वेराइटी है। उसके बाद धनवर 24 बोल के, ये ज्यादा नॉर्थ इंडिया में पाया जाता, साउथ इंडिया में बहुत कम है, आपको APBN कोवन को3 मिल जाता। NB5 MB21 ये भी एक अच्छा वेराइटी है। उसका IGFRI 4 IGFRI 10, ये हाइब्रिड नेपियर के वेराइटी सही है, ये बहुत अच्छा वेराइटी, आप जहां भी जैसा भी मिले आप उसको डाल सकते हैं। उसके बाद पैराग्रास, पैराग्रास का नाम, वेराइटी का नाम भी वही है पैराग्रास है, और उसका नाम भी जो है पैराग्रास है। तो ये 2 भी हाइब्रिड नेपियर और पैराग्रास, 2 जो है उसके घास की डंडी को लेके कट करके खलम कर देते, बारीक ऐसा कर देके उसको जमीन में पेरते। जमीन में पेरने के बाद में 45 75 दिन 70 दिन के अंदर आपको जो है उसका घास वो बढ़ना शुरू होता,
उसके सर्टेन पीरियड आप काट सकते हैं। तो ये वेराइटी का नाम है। जिस वक्त ये हाइब्रिड नेपियर कैसा पिकाना, वो लंबा सब्जेक्ट है, आपको 1-2 मिनट में नहीं होता। मैं सिर्फ इसके वेराइटीज के नाम बोल रहा हूँ। जिस वक्त हाइब्रिड नेपियर कैसा पिकाना, क्या करना, उस वक्त कौन सी जमीन होना पड़ता, कैसा जमीन इसके लिए जरूरत पड़े, क्या फर्टिलाइजर डालना, कैसा करना, तफसीली इंशाल्लाह ताला वो वीडियो में देखेंगे। आप वीडियो देखिए, इंशाल्लाह ताला उसमें आपको मालूमात हो जाता है। हाँ, अब ये सीरियल ग्रास फॉडर में और 2 वेराइटीज है। वो कौन से है? गिनी ग्रास बोलते हैं। ये भी बहुत मशहूर ग्रास है, आप इसका नाम सुने होंगे। गिनी ग्रास, गिनी गड्डी बोलते हैं तेलुगु में। उर्दू में भी गिनी ग्रास बोलते हैं, गिनी घास की कौन सा भी नाम से आप बोले। उसके अंदर फिर वेराइटीज है। हामिल बोल के वेराइटी, हामिल वेराइटी दो बोलते देता, माकूनी दो बोलते भी देता। कॉलोनियल पीपीजी 14 है, ये भी बहुत अच्छा वेराइटी है, गिनी ग्रास के अंदर आते हैं। उसके बाद सिंकरस सिलारिस बोल के एक वेराइटी है। सिंकरस सिलारिस वेराइटी को अपने तेलंगाना, आंध्र प्रदेश में अंजन गड्डी के नाम से मशहूर है। अंजन ग्रास, अंजन गड्डी बोलते हैं, ये लोकल नाम है इसका। एक्चुअली साइंटिफिक नेम सिंकुरस सिलारिस है। ये सिंकुरस सिलारिस में और एक वेराइटी है सिंकुरस सेटिगरस, ये भी बहुत अच्छा वेराइटी है। तो ये आप जब कभी भी 5 साल, 6 साल, 7 साल तक आपको घास होना है, तो ये वेराइटीज में किसी भी एक वेराइटी को आप जो है पेर सकते हैं। इंशाल्लाह ताला आपको लंबा, आपको जो है बहुत अरसे, लंबे अरसे तक आपको हरा घास मिलते रहेंगे। हाँ, जैसा कि सीरियल फॉडर में आपको एनुअल और पेरिनियल है, इसी तरह लेग्यूम फॉडर, इन्हें दलियनी चारा बोलते हैं। दलियनी चारा भी हरा चारा रहता है। इसके अंदर 3 वेराइटीज है। एक है लेग्यूम फॉडर एनुअल, यानी सालाना दलियनी चारा, ये 1 साल के अंदर अंदर आप काट लेकर उसको डाल सकते हैं। दूसरा है लेग्यूम ग्रास फॉडर, यानी मुस्तकिल दलियनी चारा, एक घास का हरा चारा है, पेरिनियल मुस्तकिल है। एक मरतबा डालें, 5 से 7 साल तक आप काट सकते हैं। इसका पानी की अवेलेबिलिटी के ऊपर रहता है, 5-6 साल आपको उसको आसानी से डाल सकते हैं। उसके बाद लेग्यूम ट्री फॉडर बोलते हैं, यानी दलियनी दरख्ती चारा। आप 11 किस्म के जो है दरख्त है, जिसके पत्ते काट के आप बकरी को डाल सकते हैं। इसके तफसील इंशाल्लाह ताला एक वीडियो के बाद तफसीली वीडियोस आपको इंशाल्लाह। अब जो है, अब तक जो है बीन्स के चारे के बारे में बताए थे। अब ये जो दलियनी चारा, दलियनी चारे को इंग्लिश में लेग्यूम फॉडर बोलते हैं। इसके अंदर प्रोटीन्स ज़्यादा रहते हैं, लिहाजा बकरियां बहुत ही मज़े से खाते, अच्छा ग्रोथ होता है उसका। इसमें भी फिर 2 वेराइटीज है, एनुअल और पेरिनियल, जैसा कि मैं बताया। अब इसमें एनुअल की तफसील आपको बताएंगे। एक है अलसंदा। ये अलसंदा जो है वेराइटी का नाम है, वेराइटी है। इसके बीज का नाम जो है रशियन गेंट, IC 4216, UPC 5286, 5287, अलसंदा 2201, NP3। उसके बाद पिल्ली पेसरा बोल के, ये पिल्ली पेसरा एक्चुअली तेलुगु नाम है। ये मूंग की दाल की वेराइटी में आता है। मूंग की दाल, मूंग की दाल के झाड़ में और ये पिल्ली पेसरा में फर्क क्या है? छोटा सा फर्क है, ये आप जान लीजिए। मूंग की दाल के झाड़ अगर आप तोड़ के बकरी को डाले, तो उन्हें मूंग की जो दाल की डंडी रहती वो खा लेती, बाही का झाड़ फेंक देना पड़ता। ये पिल्ली पेसरा की खास बात क्या है? उसको एक मूंग की दाल की डंडी को छोटी सी डंडी भी रहती, डंडी भी खाती, पत्ता भी खाती, उसकी जो है झाड़ के टखनियाँ हो रहा है वो भी खा लेती। ये पिल्ली पेसरा की खास बात वो है। ये दलिया नहीं चाह रहा। उसके बाद जूट, जूट जो है वेराइटी भी लगा सकते हैं, ये भी खाती है अच्छा खासा, बकरी अच्छा खुशी से खाती है। उसके बाद बेरसिम, बेरसिम एक बेहतरीन वेराइटी है। ये जो है दलियानी चारे में आता, सालाना लगा दिए, 60-70 दिन के बाद क्या बोलते हैं, क्रॉप हाथ को आ जाता, काट सकते। तो 2 महीने बाद खत्म होता, फिर दोबारा बीज लगा के फिर दोबारा पिकाना होता। तो 1 साल के अंदर उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। उसको जो है, यानी 3 महीने के अंदर, 4 महीने के अंदर इस्तेमाल होता, बाद में फिर दोबारा लगा के दोबारा, मतलब इसलिए उसको सालाना बोल के लेते वेराइटी के अंदर। बहुत अच्छा वेराइटी है ये। लेग्यूम ग्रास फॉडर, यानी जेलेनी बीज का घास का हरा चारा मुस्तकिल। ये लेग्यूम ग्रास जो है
सेम जैसा कि सीरियल में 5 साल 6 साल आने का है, वैसे ये भी पेरीनियल है, यानी एक मरतबा आप लगाए 5-6 साल तक आते रहते हैं। इसमें जो है कई वेराइटीज है, लेकिन इंपॉर्टेंट मैं यहाँ पे 2 वेराइटीज बता रहा हूँ। एक लूसर, बहुत मशहूर नाम है ये हरे चारे की दुनिया में। लूसर बहुत ही जबरदस्त नाम है, ये मशहूर नाम है और सक्सेसफुल ग्रास है ये। उसके राई के दाने के से बारीक बीजा रहते हैं, उसको लाके जमीन में डाल दे तो वो प्यारा बन के निकलता। इंशाल्लाह ताला इसके ये लूसन का कैसा ठिकाना जो वीडियो बनेंगे उसमें तफसीली बनेगी। तो इसमें RL वेराइटी है, RL 52 है, RL 88 है, आनंद 2 है, LH 84 है, कॉम्पोजिट 3 है, चेतक है, O1 है, L है, L5 है, सिरासा 8 है, सिरासा 9 है। उसके बाद स्टाइलो वेराइटी है। स्टाइलो वेराइटी बहुत ही मशहूर है, ये भी सक्सेसफुल घास है। बकरियां खुशी खुशी खाते, बहुत ही खुशी से खाते, अच्छा ग्रोथ उसका अच्छा रहता। इसके 3 वेराइटी से 3 नाम है इसके। एक वेराइटी स्टेलो वेराइटी के अंदर 3 नाम आए, एक है स्टेलो हेमेटा, स्टाइलो स्क्राबा, स्टाइलो जेनेसिस। बहुत अच्छी वेराइटी है ये, और ये पेरिनल कंटिन्यू एक बात अलावा कंटिन्यू आते रहती। तो लेग्यूम में 2 वेराइटीज के बारे में आपको बताया अब तक। एक रहा सालाना लेग्यूम वेराइटी, एनुअल लेग्यूम वेराइटी, पेरिनियल यानी सालाना और मुस्तकिल। लेग्यूम में और एक तीसरी वेराइटी है, वो है झाड़ और दलियानी दरख्ती चारा। यानी ये लेग्यूम वेराइटी में आता, झाड़ से आता है इसका हरा चारा, मतलब पत्ता, चारा नहीं होता है, पत्ता है। उसके पत्ते, उसके जो है फूल फल जो भी है, उसको कट करके डाल दे तो बकरी खाती, उसके ग्रोथ में जो है बहुत बड़ा फायदा होता है। ये जो है लेग्यूम ट्री फॉडर बोलते हैं इंग्लिश में, उर्दू में दलियानी दरख्ती चारा बोलते हैं। ये दरख्ती चारों के जो है तफसील मैं आपको बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ। वैसे आप जंगल में जानवर को छोड़े तो वो अपनी मर्जी का, अपनी पसंद का बहुत सारा खाती, लेकिन आप क्योंकि इंटेंसिव ग्रेजिंग करने का डिसीजन लिए हैं या सेमी इंटेंसिव ग्रेजिंग करने का डिसीजन लिए हैं, आपके लिए ये लेग्यूम चारा, लेग्यूम ट्री फॉडर बहुत अच्छा रहता है। चाहे आपके ज़मीन में आप उसको झाड़ को जो है पालिए, झाड़ पालिए, पेरिए, या नहीं तो बाहर आजू बाजू जंगल में करें तो लेबर को बोल के कट करा के लाके बकरी के सामने डाल दीजिए, बकरी खाते रहेगी। ये सबसे पहले आता है हेडजुलूसन। ये हेडजुलूसन अब तक बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन था, ये हेडजुलूसन जो है लेग्यूम पेरिनियल में आता होगा, लेग्यूम ग्रास में आता होगा, ऐसा नहीं है। ये एक्चुअली साइंटिस्टों के अंदर, रिसर्च स्कॉलर्स के अंदर 2 राय है। ये नहीं नहीं, ये चारे के अंदर आता हरा चारा, बल्कि एक थाट है। दूसरा थाट है कि नहीं नहीं, ये क्योंकि बड़ा रहता, 7-8 साल जीता, ये ट्री फॉडर में डालना अच्छा है। तो मैं भी इसी मुत्तफिक हूँ कि ये हेडजुलूसन ट्री फॉडर, ट्री लेग्यूम फॉडर में, लेग्यूम ट्री फॉडर में इसको डाल सकते हैं। ये बहुत अच्छा है। ये वेराइटीज इंशाल्लाह ताला आपको जिस वक्त हेडजुलूसन आप पालना, वो सब्जेक्ट आएगा जब मैं वो वीडियो में उसको कैसा पालना क्या है तफसील इंशाल्लाह बताएंगे। दूसरा है सुबाबुल। ये बहुत ही मशहूर झाड़ है और गली गली आपको दिखते रहता। हुकूमती सतह पे भी आजकल रोड के लम्बान जो है रोड लोग पाल रहे हैं, तालाब कट्टा हुआ जहाँ जहाँ पानी अवेलेबल है पाल रहे हैं। बहुत ही अच्छी वेराइटी है ये। इसको जो है मंडे कट कर ला के, डगालियाँ कट करके ला के डाले तो बकरियाँ खा लेते, उसके फली उली भी खा लेते, फूल भी खा लेते। उसके बाद जम्मी चट्टू बोल के, जम्मी चट्टू जो है बहुत ही अच्छा झाड़ है। राजस्थान जैसे इलाके में रेगिस्तान रहता पूरा, राजस्थान में तकरीबन रेगिस्तान इलाका। हम भी गए थे देखने के लिए, अजमेर गए वक्त, और दूसरा ट्रेनिंग में गए थे वहाँ पे, तो शिपन कोड की ट्रेनिंग में गए थे उधर, और गवर्नमेंट की दूसरी ट्रेनिंग में गए थे जयपुर के आसपास के इलाका, पूरा रेगिस्तान के इलाका। रेगिस्तान के इलाके में वो लोग लफ्ज़ झाड़ नहीं दिखता, आपको दरख्त नहीं दिखता, हरा चारा नहीं दिखता, मगर लेकिन वो पालते रहते बकरे। कैसा पालते होंगे? तो वहाँ पे हम जाके देखे तो पता चला कि ये जो जम्मी चट्टू है, जम्मी झाड़ है, ये जम्मी के झाड़ को अलग अलग हरा पत्ता बोलते हो एरिया में, मैं समझता हूँ। एक एक जगह एक एक नाम है। हरा पत्ती भी बोलते हैं नॉर्थ इंडिया में, हमारे पास तेलुगु, तेलंगाना में तेलुगु में इसको जम्मी चट्टू बोलते हैं। नाम को सा जो झाड़ वही है। ये जो जम्मी चट्टू है, इसका पत्ता मतलब वो उसके डगालियाँ कट करके लाके छाँव में सुखा देते। सुखाने के बाद वो पत्ते को जो है बकरियों को खिलाते। तो इतना बेहतरीन फाडर है वो, यही चीज़ उसको ज़्यादातर उसको खिलाते हैं वहाँ पे राजस्थान के इलाके। दूसरा कोई हरा चारा वारा मिलता नहीं वहाँ।
तो ये इतना पावरफुल है, काफ़ी मकदार में इसके अंदर प्रोटीन्स पाए जाते हैं, इसलिए वो जो सर्वाइव होते हैं, दूध भी अच्छा देते हो जम्मी चट्टू का पत्ता खा के। तो आपको भी कहीं जम्मू चट्टू अवेलेबल है तो आप उसको उसके डागाले कट करके ला के सूखा हुआ जो है उसको खिलाइए, बहुत अच्छा रहता है। या नहीं तो उसके नर्सरीज में कहीं जम्मी चट्टू के जो है उसके जो है झाड़ा मिले तो अवेलेबल मिल गया तो लाके आपके ज़मीन जो है 2 एकड़ ज़मीन जो आपके पास है, 3 एकड़ जो भी है, उसके अंदर आप ये झाड़ को पालिए, बहुत सारा फायदा आपको होता है इंशाल्लाह। उसके बाद मलबरी ने शहतूत का झाड़, इसका भी पत्ता बड़ी शौक से खाते हैं, ये भी आप खिला सकते हैं। उसके बाद अविसा बोल के एक झाड़ है, तेलुगु में इसको अविसा बोलते हैं, उर्दू में इसको क्या बोलते हैं मुझे इसका आइडिया नहीं, माफ करना। इसका इंग्लिश नाम साइंटिफिकल नेम है सेसबानिया ग्रैंडिफ्लोरा। आप गूगल में जाके इसको सर्च कर सकते हैं, सेसबानिया, मैं स्पेलिंग भी यहाँ पे दे रहा हूँ, सेसबानिया ग्रैंडिफ्लोरा, ये सर्च करिए। आपके इलाके में वो झाड़ को क्या बोलते हैं आप मालूम कर लेके वो झाड़ लाके आप या पाल सकते हैं या आजू बाजू कहीं तो लाके कट करके लाके डाल सकते हैं। पालना बेहतर है, आप अपने जमीन में पालिए उसको, तो बहुत अच्छा रहेगा। उसके बाद कीकर, कीकर हर शख्स जानता, उसकी लंबी फली रहती है व्हाइट किस्म की, ये जो है फली बकरी बहुत खुशी से खाती, ये कीकर को फली भी खिला सकते हैं। उसका नीम का पत्ता, नीम का पत्ता बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है बकरियों के लिए। सबसे पहली बात है नीम के झाड़ के अंदर बहुत ही मेडिसिनल प्रॉपर्टीज बहुत है, 100 किस्म की मेडिसिनल प्रॉपर्टीज है, एंटीबायोटिक है, वो पेन किलर भी माना जाता है। तो जब आप ये नीम का पत्ता कट करके ला के डालेंगे तो वो जब बकरी खाएंगी तो उसके पेट के अंदर के जो है वाम्स जो होते हैं कीड़े मर जाते हैं, तो नेचुरल कुदरती तरीके से ये जो है मर जाते हैं। तो बहुत अच्छी चीज़ है ये नीम का झाड़, हर जगह आप अवेलेबल है, गली गली में मिलता है। जिस जगह आप ज़मीन आपको है, आपकी ज़मीन है या लीज पे ले रही, वहाँ पे कहीं ना कहीं आजू बाजू में 100 झाड़ आपको नीम के मिलते हैं। तो लेबर को बोल दिया तो उन्हें कट करके ला के एक 10 मंडे रोज वहाँ डाल दिया तो बकरी खा लेती, आपको फ्री में चारा मिल जाता। या नहीं आप खुद एक 10 झाड़ा आपके अंदर पाले तो उसके 2 फायदे होते, एक तो हरा चारा मतलब फ्री में आपको चारा मिलता, दूसरा छाँव मिलता। जानवरों के लिए बहुत छाँव की बहुत ज़रूरी है, जब वो खा के आके तो छाँव में बैठ जाते हैं। जब बाहर चराते रहते आप, आपके आपके इलाके के अंदर ही चराते, बाहर जंगल की बात नहीं कर रहा हूँ, तो वहाँ पे छाँव में बैठते। तो शेड बनाते हो तो उसमें तफसील आएंगी कि जो है कितने दरख्त लगाना है इंशाल्लाह ताला। तो नीम का झाड़ आप बहुत ही अच्छी चीज़ है, इसके अंदर बहुत फ्री में मिलता चारा और बहुत ही फायदेमंद है, मेडिसिनल प्रॉपर्टीज बहुत है। तो उसका पत्ता भी खाती है, उसकी जो है निंबोली भी खाती है, बहुत अच्छी चीज़ है, खिलाइए आप उसको। और दोस्तों गोरी इमली, इसको पिथोसेलोबियम बोलते हैं इसको इंग्लिश में, साइंटिफिकल नेम है ये। उसको हमारे पास यहाँ हैदराबाद दक्कन के आसपास के इलाके में तेलंगाना में उर्दू जबान में इसको जो है गोरी इमली बोलते हैं। गोरी इमली कहीं को बोलते हैं, वो रहती इमली की वैसी रहती मगर गोरी रहती। जो इमली है खट्टा बनाने वाली इमली है वो ब्राउन कलर की रहती, वो आप जानते हैं, लेकिन ये इमली गोरी रहती और इसका टेस्ट भी जो है थोड़ा डिफरेंट रहता, थोड़ा मिठास भी रहता, थोड़ा वगर भी पन भी रहता। ये जो गोरी इमली है मेडिसिनल प्रॉपर्टीज भरपूर है इसके अंदर, इतने ज़बरदस्त प्रॉपर्टीज है मेडिसिनल के, प्रोटीन्स भी है बहुत सारे इसके अंदर, फायदेमंद चीज़ें हैं। इसीलिए बकरी को जो है ये लोग अक्सर खिलाते रहते, बकरी भी बड़ी पसंद से खाती। लोग बताते हैं तजुर्बे कर बकरी का दूध बढ़ने में बहुत सारा मदद मिलता इससे। अगर आपके आसपास में कहीं भी, ये बहुत रेयर है आजकल, मतलब एंडेंजर्ड ट्रीज में हो गया है, मतलब जहाँ बोले वहाँ पहले दिखते थे। निज़ाम दौर में जब हैदराबाद में सल्तनत आसिफिया था तो निज़ाम सरकार की तरफ से एक हुक्मनामा जारी हुआ था कि सड़क के 2 तरफ यानी रोड के 2 तरफ जो है फलदार दरख्त देना चाहिए, लगाना चाहिए, जैसे नीम का है, यानी सॉरी आम का है, गोरी इमली है और आपका जामुन है, इस तरह के सपोटा है, ऐसे बड़े बड़े मतलब अच्छे फलदार दरख्त लगा देते हैं, उसमें गोरी इमली भी लगा देते हैं। आजकल वो जो है मुख्तलिफ वजूहत से झाड़ा खत्म हो गए। कहीं अगर आपके आसपास के इलाके में है तो आप बहुत खुशकिस्मत हैं, आप उसके फली कट करके ला के उसको डाल सकते हैं, खुशी खुशी डाल सकते हो, बहुत अच्छा खाते हैं।
अगर आपको अवेलेबल है, कहीं मौका मिल गया, तो उसका एक बीज लाके या दो बीज लाके कहीं आपके ज़मीन में, खुद आप ज़मीन में पेरिए, आप ये झाड़ को पालिए, बड़ा करिए, जानवरों को डालिए, आप भी खा सकते हैं। बहुत अच्छी चीज़ है ये। इसको जो है गोरी इमली बोलते हैं। उसका सूजने की फली, जिसको मोरिंगा बोलते हैं। आपको इंडिया के हर कोने में मोरिंगा अवेलेबल है। ये कोई नायाब चीज़ नहीं है, दस्तियाब चीज़ है ये, आसानी से आपको मिल जाती है। या नहीं तो उसका बीजा लेकर के आप खुद आपके ज़मीन में एक 4 झाड़ा पाले तो बस, उसकी फली जो है फ्री में आपको मिलती रहती। फली को लाके उसको डाल दीजिए, बहुत ज़बरदस्त वो खाती, और बहुत ही जल्दी बढ़ने में इसका बहुत ग्रोथ ज़्यादा होता है ये फली का। उसके बाद पीपल का झाड़, ये पीपल का झाड़ भी जो है पहले ज़माने में सल्तनत आसिया के ज़माने में रोड के लंबा लगाते थे। वो छाँव भी देती थी, पत्ता भी देती थी, बहुत ही मेडिसिनल है और सैक्रेड ट्री भी बोलते हैं अदर कम्युनिटीज़ के लोग। तो हर एतबार से बहुत अच्छा पत्ता है, मेडिसिनल प्रॉपर्टीज भी बहुत है उसके अंदर। इसका पत्ता भी बहुत अच्छा खिला सकते हैं अगर आपके, आजकल अवेलेबल है ये, रोड के लंबा भी मिलता, गाँव में मिलता, जंगलों में मिलता, कंचों के अंदर भी मिलता। आप भी पेर सकते, आप ये झाड़ू को पाल सकते हैं। एक आध ला के लगा दीजिए, और या नहीं तो बाजू आजू बाजू जहाँ मिलता वहाँ से लेबर को भेज के कट करके उसके पत्ते खिलाइए। बहुत ही खुशी खुशी बकरी खा लेती है, और उसके ग्रोथ जो है बहुत अच्छा ग्रोथ होता है। और लास्ट में है बेर। बेर तो आप हर शख्स जानता है। बेर, बेर का पत्ता भी, ये बहुत, बेर भी खाती, बेर का पत्ता भी खाती, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है ये। उसके अंदर विटामिन सी ज़्यादा तादाद में अवेलेबल रहता, और दूसरे आइटम्स भी इसके अंदर मिनरल्स रहते हैं। बहुत अच्छी चीज़ है ये। दूसरे विटामिन रहते हैं इसके अंदर, प्रोटीन्स रहते हैं, बहुत अच्छी चीज़ है ये। तो दोस्तों ये रही आपको तफसील। इंशाल्लाह ताला आपको ये मज़ीद तफसीलात आपको इंडिविजुअल वीडियो जब बनाएंगे एक एक झाड़ के ऊपर, जब इंशाल्लाह और मज़ीद तफसीलात आपको बताएंगे। हाँ, अब तक मैं आपको जो है 5 वेराइटीज़ आपको बताया दोस्तों। एक वेराइटी सीरियल में एनुअल, दूसरा सीरियल में पेरिनियल, उसके बाद तीसरा लेग्यूम में एनुअल, चौथा जो है लेग्यूम फॉडर में पेरिनियल। ये 4 वेराइटी सब बताया। 5वां वेराइटी कौन सा बताया? लेग्यूम ट्री फॉडर, यानी कितने किस्म के झाड़ होते हैं। ये 5 वेराइटी से हटके और एक 2 वेराइटी है, वो है मिसलेनियस फॉडर बोलते हैं। आप चाहे तो खिला सकते हैं, नहीं तो अवॉइड भी कर सकते हैं। तो इसकी हकीकत आप जानना ज़रूरी है। मैं आपको बताना मेरा फ़र्ज़ है, आप जानना ज़रूरी है, आपका फ़र्ज़ है। एक अज़ोला होता है। ये अज़ोला जो है कैसा बनाना क्या है, आपको तफसीली एक अज़ोला के ऊपर सेपरेट वीडियो रहेंगे इंशाल्लाह, इसलिए कि ये छोटे शॉर्ट पीरियड में नहीं होते, पूरा तफसील बता रहा हूँ खाली इसमें कितने वेराइटीज़ रहते हैं। अब एक एक वीडियो सेपरेट रहेगा। इस पे अज़ोला जो है एक्चुअली कंजाल बोल के रहता है, आप अक्सर देखे होंगे घरों में, दीवारों के ऊपर हरा किस्म का एक बारीक किस्म का घास रहता, या रंजनों में, सुरैयों के अंदर घासों, यहाँ पे छोटा छोटा ऐसा घास के बारीक किस्म का घास, माइक्रो लेवल का घास रहता, उसी को कंजाल बोलते हैं। वो कंजाल का वेराइटी में जाता वही जात है, उसको अज़ोला बोलते हैं। उसको जो आसानी से, जैसा दही जमन डाले वैसा एक छोटा सा प्रोसेस करके उसको घर में उसको पाल सकते हैं। 10 दिन आपके फार्म में पाल सकते हैं। 10 दिन के अंदर आपको रेडी हो जाता, उसके बाद बकरी को डाल सकते हैं। लेकिन उसके नुकसान भी है बोल के बोलते हैं। तो क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, सेपरेट वीडियो में इंशाल्लाह ताला डिस्कस करेंगे। सिर्फ अब उसको वेराइटी आपको बता रहा हूँ कि अज़ोला भी एक है, खिला सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट वेराइटी आती है मिसलेनियस फॉडर में, हाइड्रोपोनिक फॉडर। हाइड्रोपोनिक फॉडर एक्चुअली हरा चारा चाहिए, कई को हरा चारा है, वो भी एक बीज है, मकई का बीज है, जवारी का बीज है, बाजरे का बीज है, उसमें से निकालते हैं। ज़्यादातर इसको जो है मकई से नहीं तो बार्ली से निकालते हैं। चलो मकई से निकालने का अपन डिस्कस करेंगे, ये भी सेपरेट वीडियो आपको बनाएंगे इंशाल्लाह। यहाँ पे एक गलतफहमी आपको दूर करना ज़रूरी है कि हाइड्रोपोनिक फॉडर एक्चुअली फॉडर नहीं होता, ग्रास नहीं होता, नाम पड़ गया हाइड्रोपोनिक फॉडर। वो क्या है, घास का मुताबादिल नहीं होता। वो क्या है एक्चुअली कि फीड का मुताबादिल है। क्यों फीड का मुताबादिल है बोले तो, वो ज़मीन में पालते नहीं उसको पहले, वो पलता बड़ा होता है एक ट्रे के अंदर पलता, ट्रे के अंदर उसको जो है जैसा कि स्प्राउट्स बोल के अपने घरों में बनाते ना, तल के खाने, भून के खाने,
वैसा इसको एक दिन भिगा के रखे तो बीज को, मकई के बीज को 1 दिन 2 दिन भिगा के रखे तो उसके अंदर से मोल के आ जाते। मोल के आने पर ट्रे में डाल देते, ट्रे के अंदर पानी डालते रहते। उसके बाद में वो बड़ा होता, 8वें दिन 9वें दिन तैयार होता। उसको ले आके जानवरों को डालते। बकरी खाती, बकरी हर जानवर खाता, इसमें कोई बुरी बात नहीं, लेकिन उसमें ज्यादातर जो है 80% पानी रहता, 20% ड्राई वाटर, बल्कि 20 से भी कम। मतलब 1 किलो आप खिला रहे हैं तो उसको 10% 10 ग्राम या 20 ग्राम आप हरा चारा दे रहे हैं, बाकी का पूरा पानी रहता। और एक उसका जो हजम करने का जो रूमेन होता, वहां पे ये सेट नहीं होता। हरा चारा जानवर जो है खा लेके अंदर पहले डाल देती, बाद में आराम से बैठ के बाहर निकाल के फिर मुंह में लेके जुगाड़ करते रहते, फिर निकलती, फिर वो पेट के दूसरे खाने में जाता, फिर बाहर आता, मुंह में आता। ये जो प्रोसेस है उसके लिए सूटेबल नहीं। फिर भी मैं हाइड्रोपोनिक इमरजेंसी में इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। वो कब है क्या है इंशाल्लाह ताला सेपरेट वीडियो जब बनाएंगे उसमें इंशाल्लाह ताला तफसील बताएंगे। तो दोस्तों